अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स, आज आपको मैं लौकी का रायता बना के दिखाऊंगी जो गर्मियों में बहुत मुफीद है। सालन ना बनाएं तो दोपहर को इसके साथ रोटी खाएं, बहुत ही मज़ा आएगा आपको। जिसके लिए मैंने ले लिया 1 अदद प्याज, छोटा छोटा काट लिया। 4 अदद हरी मिर्चें मैंने बारीक काट ली। ये धनिया काट लिया बारीक बारीक थोड़ा सा। ये पुदीना मैंने थोड़ा सा बारीक काट लिया। 1 टमाटर मैंने काट लिया। और ये देखें, ये है लौकी कद्दू। ये 1 पाव मैंने कद्दू ले लिया। ठीक है, इसको ऊपर से छील के वॉश कर लिया मैंने। अब इसके साथ इसको कद्दूकस कर लूँगी। पहले ये मैं कद्दूकस कर लूँ, फिर दिखाती हूँ। ये देखें जनाब, इस तरीके से हमने इसको सारा कद्दूकस कर लेना है। ठीक है, बारीक ये सारा मैं कर लूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। जनाब, पानी बॉईल करने के लिए मैंने रख दिया था, बॉईल हो गया मेरा पानी। लौकी जो मैंने सारी ये कद्दू को करके कद्दूकस रखा है, ये मैंने इसमें एक बॉईल आएगा। ठीक है, और इसको निचोड़ लेंगे, स्ट्रेनर कर लेंगे, तो फिर ये ज़रा बॉईल आ जाए। ठीक है, ताकि हमारा कद्दू कच्चा ना रहे, इसको बॉईल आ जाए ज़रा। जनाब, ये देखिए, अपने स्ट्रेनर में डाल के इसको अब हम ये सारा स्ट्रेनर कर लेंगे और ठंडा करके फिर आपको आगे दिखाती हूँ क्या करना है। जी जनाब, 1/2 kg मेरे पास दही है, फेंट लिया मैंने इसको अच्छे तरीके से। लौकी जो मैंने ठंडी कर ली बॉईल करके। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये डाली। ये चीज़ें आपको सारी दिखाई थी, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया और पुदीना, ये सारी इसके अंदर। मसालों में टीस्पून, 1/2 टीस्पून मैंने वाइट नमक लिया है, 1/2 टीस्पून मैंने काला नमक लिया है, और दरदरी कुटी हुई 1 टीस्पून से थोड़ी सी कम है काली मिर्च ली है। ज़ीरे का 1 टीस्पून लिया मैंने। ठीक है, नमक और मिर्च का आप कमी पेशी खुद ही कर लें अपने टेस्ट के मुताबिक। मेरे लिए ये काफ़ी है। ठीक है, अब इसको हिलाएंगे। और एक चीज़, 1/2 टीस्पून से कम ये चाट मसाला अभी डालेंगे। ठीक है, ये माशाल्लाह से इतना मज़े का तैयार होगा रायता। आप भूख नहीं भी लगेगी ना, जब खाना शुरू करेंगे ना, तो आपका दिल करेगा मैं खाती ही जाऊं। ठीक है, ये गर्मियों का बहुत नायाब तोहफ़ा होता है। इसको बना के ऐसी चीज़ों को खाया करें। आगे ईद आ रही है बड़ी माशाल्लाह से, फिर गोश्त की रेसिपी दूंगी ऐसी ऐसी आपको कि आप बनाएंगे तो कहेंगे कि वाकई कोई चीज़ बनी है। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। और ये अब हमने मिक्स कर लिया। अब क्या करेंगे, ये 1 प्याली मैंने फेंट के दही ये रख लिया था। ठीक है, ये डाल दिया मैंने। और क्या करना है, इसके ऊपर हल्का सा चाट मसाला, ये ठीक है, ये डाल दिया हमने। और हल्का सा सब्ज़ धनिया। ले जी जनाब, हमारा कद्दू का रायता तैयार। और माशाल्लाह से खाइए, बनाइए, खाइए और अंदर ठंडक डालिए। मैदा और जिगर ऐसे ठंडा हो जाएगा कि आप कहेंगे कि वाकई कोई चीज़ बताई है। बाकी इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट रेसिपी में इंशाल्लाह मिलूँगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।